हेलो गाइस, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल हार्डेस्ट गेमिंग पे। आज एक बार फिर से हम लोग बात करने वाले हैं एक डिलीशियस चिकन डिनर के बारे में, एक रस गेम प्ले के बारे में, जिसमें आप लोग को बहुत सारा एंटरटेनमेंट, बहुत सारा क्लचेस देखने को मिलेंगे। तो बने रहिए हमारे साथ। वीडियो को बिना गवाए शुरू करते हैं। लेट्स स्टार्ट। सो गाइस, आज हम लोग के साथ खेल रहे हैं सोनिया, इट्स बॉट और असद अली। तो जैसा कि गाइस आप लोग को पता है, मेरी हार्डेस्टी वाली अकाउंट जो है वो हैक हो गया था और उसके लाने के चांसेस बिल्कुल भी नहीं बचे हैं। अब तो चली गई आईडी, तो इसलिए मैं अपनी सेकेंड आईडी से खेल रहा हूँ और अब इसी से आगे खेलता रहूँगा। क्या ही बताएं कितना ज़्यादा डिप्रेशन हूँ मैं भी, क्योंकि भाई उस आईडी में सब कुछ था, जैसा कि आपको पता था, इतने सारे अचीवमेंट पॉइंट्स, एवरीथिंग यार, एवरीथिंग, रॉयल पास परचेज्ड। चलो फिर कोई बात नहीं, लेकिन आपको गेम प्ले दिखाता रहूँगा और अचीवमेंट्स की भी वीडियोस डालता रहूँगा। और ऐसा बिल्कुल नहीं है कि नाम चेंज हो गया तो आप लोग सपोर्ट करना बंद कर दें, है ना। ये न्यू आईडी है, अब इसी से खेलूँगा मैं, जैसा कि मैंने बताया। तो गाइस, हम लोग उतरे थे मिल्टा पाव, यस, यहीं पे जिम कर दिया था, क्योंकि सोच रहे थे थोड़ा हॉट ड्रॉप लेने के लिए। मिल्टा में इस समय ज़्यादा बंदे आ रहे हैं, तो गाइस हम लोग मिल्टा गए थे। तो चलिए देखते हैं नीचे के क्या हुआ, थोड़ा फास्ट फॉरवर्ड कर देते हैं। गाइस हम लोग सीधा फिर मिल्टा पावर उतरे थे, जैसा कि मैंने बताया था। और मिल्टा पावर उतरने के बाद मैंने अपनी लूट को पूरी किया और उसके बाद हम लोग आगे चलते भाई रस करने के लिए, क्योंकि एक बंदा हमारा मार चुका था बॉट और मुझे भी एक बॉट मिल चुका था। मुझे ऊपर बंदे दिखे थे, तो मैंने सोचा इसमें से एक को निपटाया जाए। पहले इसको ख़त्म किया मैंने नॉकआउट करके, और मैंने कॉल कर दिया भाई जल्दी ऊपर चले जाओ राकिब, और फटाक से मैंने रस करवा दिया, क्योंकि ऊपर 2 ही बंदे चाहिए थे, 2 बंदे को खा चुके थे हमारे टीममेट्स। पहले ही उतरते ही उन्होंने मार दिया था, तो मैंने वो कट कर दिया था सीन। कोई नहीं, फिर मैंने जब ऊपर भेजा तो वहाँ पे बॉट ने आकर उसको क्लियर कर दिया, तो मुझे 2 किल मिल गए थे। अब फिर चलिए आगे देखते हैं कहाँ पे रश किया हम लोगों ने, क्योंकि यहाँ पे तो कोई आया नहीं था स्क्वाड, बस 2 स्क्वाड थी। तो लेट्स गो गाइस। मिल्टा पावर से लूट होने के बाद हम लोग आ गए थे फैक्ट्री की तरफ। यहाँ आते हम लोग को बंदे दिखे थे, तो कुछ बंदे थे जिसने मुझे डैमेज भी दिया थोड़ा। तो फिर इन लोग को यहाँ पे गाड़ी भी आई थी, तो हम लोग सोचे चलो पहले इनको निपटा दिया जाए। और हम लोग थे ओपन में और इनके पास घर का कवर मिल चुका था, तो हम लोग के लिए आगे जाना बहुत मुश्किल था। तो मैंने कहा चल ठीक है, मैं आगे से घूम के जाता हूँ, जिससे मतलब वो मेरी तरफ अगर देखेंगे तो तू उधर से निकल जाना, और अगर तेरी तरफ देखेंगे तो मैं इधर से रस कर दूँगा। तो इस रणनीति को अपनाते हुए हम लोग आगे बढ़े, देखते हैं फिर क्या होता है आगे। और यहाँ से जब मैं रस कर रहा था, पूरा घूम के आ तो गया था, तभी वहाँ पे बॉट नॉकआउट हो गया। और मैंने कहा चलो भाई अब रस कर देते हैं, वरना वो लोग फ़ायदा उठा लेंगे। जिस बॉट को इसने नॉकआउट किया था, मैंने उसको यहाँ से नॉकआउट किया, क्योंकि अब इसको नॉकआउट नहीं करते तो वो लोग उसके ऊपर रस कर देते और उसको खा भी सकते थे। इसको नॉकआउट किया, फिर मैंने कहा चलो अब एक बंदा और दिख गया मुझे, तो ही मैं चलो रस्सी कर देते हैं उसके ऊपर। वो देखो वहाँ पे वो नेट कर रहा था, स्मोक कर रहा था, समझ में नहीं आया जस्ट, फिर भी वो यहाँ पे गन्स लिए बैठा था, तो मैंने 2 नॉकआउट कर दिया यहाँ पे। अब शायद एक बंदा बचा था उनका, लेकिन वो मिला ही नहीं भाई, किधर था किधर नहीं था समझ में नहीं आया। तो जस्ट इन दोनों को ही फिनिश कर दिया और बॉट को रिवाइव मिल चुका था तब तक। वहाँ से गैस निकलने के बाद हम लोग सीधा यहाँ पे आ गए ब्रिज ब्लॉक करने के लिए। तभी एक गाड़ी चलती हुई आई, उसको जस्ट स्प्रे दिया, लेकिन कोई फ़ायदा नहीं हुआ और असद अली ने उसको टपका दिया। वहाँ पे एक ही बंदा था उस गाड़ी में। गाइस ब्रिज पे भी बंदे थे, तो बॉट ने एक नॉकआउट किया था वहाँ पे कर्नेटेड्स, लेकिन उसको भी किसी ने नॉकआउट कर दिया, क्योंकि उसको कवर मिल रहा था वहाँ पे। जिसमें बॉट के पास भागा, क्योंकि भाई अगर रस हो जाता तो फिर चक्कर हो जाता। तो मैं जिस उसको रिवाइव करने के लिए आया, यहाँ पे थोड़ा डराया उनको, क्योंकि डराने से क्या होता है, वो आगे तो नहीं आएंगे। और मैं कुछ करता नहीं तो सोचते चलो भाई रस कर ही देते हैं, वो तो कुछ वो रिवाइव कर रहा होगा। तो जस्ट उसको देखा रहना कि हाँ भाई पहले कवर दे देना, उसको फायर कर देना, जिससे मतलब वो लोग थोड़ा डर जाए, उसके बाद घुस जाओ, कोई दिक्कत नहीं है। तो बस वही हुआ, मैं बस जस्ट आगे गया रस करने के लिए, क्योंकि मैं घूम के गया और गाड़ियों का कवर था उनके पास और वो उसका एडवांटेज मैं ले रहा था वहाँ पे। तभी एक मैंने नॉकआउट किया और बॉट ने उसको फिनिश कर दिया गाइस। लेकिन अभी और बंदे थे, आप देखना कहाँ कहाँ से बंदे निकल रहे हैं ब्रिज पे, कहाँ कहाँ छुपे हुए हैं, और अलग अलग स्क्वाड के। ये देखो वहाँ पे सभी सामने गाड़ी आई और जिसने मुझे डैमेज दिया, कैसे भी उसको मैंने नॉकआउट किया। इस कारण के सारे एमो खत्म, लास्ट बुलेट पे लौंडा नॉकआउट हुआ है। फटाक से कवर लेके मैं अपने आप को हील किया, बॉट में उसको क्लियर कर दिया। और नंबर 4 भैया इतने लुटेरे हैं,
ओपन में ही लूट रहे हैं देख लो। फिर मुझे भी एमो चाहिए थी 5 की, क्योंकि उसका शायद टीममेट्स था वो वहाँ पे था नहीं। फिर हम लोग आगे बढ़ गए। इस कार में सप्रेसर ना भाई, ये पता नहीं लग तो जाता है और फिर जब लगने के बाद पता चलता है ना कि हाँ क्या हागा है मैंने तब उसको निकालने का मन होता है। और भाई वो लंडा वहाँ से निकल दिया। 2 बंदे थे, उसने सोचा कि भाई अब 4 के चक्कर में कौन पड़ेगा, निकल लेते हैं। फिर मैंने गुस्से में सप्रेसर को ड्रॉप किया, क्योंकि भाई क्या ही होता है सप्रेसर में, समझ में नहीं आता कहाँ जा रही गोली कहाँ नहीं आ रही। मैं एक एम चेंज कर दिया, प्लेस साइडर लगा लिया। फिर चलिए देखते हैं गाइस क्या होता है। गाइस हमने ब्रिज पे थोड़ा वेट किया, क्योंकि देखो क्या है ना, वो जो बंदा गया था वापस, वो वापस आना ही था, क्योंकि जोन हम लोग के पास था। तभी भाई एक गाड़ी निकली। मैंने कहा भाई कम से कम 2 बंदे तो होंगे, लेकिन भाई बस बंदा तो एक ही दिख रहा था, पता नहीं कहाँ ही नशे करके जा रहा था अकेले ब्रिज पे ऑफ करने के लिए। इसको मैंने डैमेज तो दिया, बस यार क्या ही होता है, स्प्रे इतना हल रहा था समझ भी नहीं आ रहा था। फिर और वो भी कतई नशेबाज भाई वहीं लेट के करने लगा हील, और पीछे बैठ के, और नदी में जा रहा था कूदने के लिए, आत्महत्या करने के लिए। भाई मैंने कहा रुक जा, नॉकआउट किया तो ख़त्म ही मुझे ही कर लेते थे। उसके बाद भाई नॉकआउट हुआ तो उसमें मतलब उसका भी एक बंदा था, अभी 1 या 2 जितने भी हों। और फिर हम लोग वहाँ पे बैठ करने की, जो बंदा गया था उसका ही वेट वापस चालू हो गया। हम लोग की वही प्रक्रिया, जैसे कि 1 आगे 2 बीच में 1 पीछे हम लोग ऐसे ब्रिज क्रॉस करने लगे वापस से। मैंने कहा कोई ना कोई तो आएगा तो उसको देख लेंगे आगे पीछे होकर के। गाइस आप भी, मैं तो कहता हूँ आप भी ऐसे ब्रिज क्रॉस करिए, 1-2 बंदों को आगे रखिए और 1-2 बंदों को पीछे रखिए, जिससे मतलब दोनों तरफ से वो फंस जाएँ जा करके। अगर वो आगे जाएँ तो पीछे वाले मार दें, अगर वो उधर से आएँ तो हम लोग इधर से मार दें। समझ लेना, मतलब आप उनको मौका नहीं देना है, बस हटाना है तो हटाना है। देखिए फिर भाई अगली स्क्वाड कैसे वाइप हुई। मैं इस लूटने के लिए आया था, क्योंकि मेरे पास कुछ एमो कम थी। तभी भाई गाड़ी बोट जो थी वो निकलते ही दिखी, मैंने उस पर स्प्रे दिया। लेकिन भाई देखना अभी अब क्या होता है। मैं सोनिया दोनों लेट गए, लेट के स्प्रे चालू हुआ, और जस्ट लास्ट बुलेट में आसिफ नाम का लंडा ख़त्म हो गया। और वो उतरने के बाद ख़त्म हुआ है, जस्ट जैसे ही वो एग्जिट हुआ तैसे ही बोट फट गई और वो ख़त्म हो गया। फिर हम लोग आगे रस कर दिया भाई। अब शायद पता नहीं कि व्हीकल एक्सप्लोजन से मरा है, नॉकआउट पता नहीं नॉकआउट हुआ था क्या हुआ था समझ में नहीं आया, क्योंकि व्हीकल एक्सप्लोजन सीधा ख़त्म होता है, डेड होता है सीधा। तो हम लोग आगे रस कर दिए चलने के लिए। बहुत थोड़ा आगे था, उसको वहाँ से पिकअप किया। चलिए देखते हैं फिर आगे क्या होता है। गाइस आगे एक बंदा नॉकआउट करके हम लोग रस करने के चले, तभी क्या हुआ ये देखिए भाई साहब, मतलब 4 के चारों बंदे, हम 2 बंदों पे कूद गए, हमारे 2 बंदे आगे थे। लेकिन भाई वॉट संभाल लेता है लौंडा, संभाल लेता है। सिखाया किसने आखिरकार? मैंने ना भाई, तो संभाल लेता है लौंडा अकेले ही उसके बाद मैंने थोड़ा हेल्थ किल किया और सारे ख़त्म हो गए। मुझे भी 1 किल मिला इसमें से, क्योंकि मैंने नॉकआउट किया था। सो गाइस अब बचे थे खाली 2 बंदे, क्योंकि 3 बंदे थे, एक बंदा वो लोग ख़त्म कर देते हैं क्योंकि उनके बीच में लड़ाई चल रही होती है। यहाँ पे मैंने बस डैमेज दिया था और बंदा वो आगे निकल गया, कवर में चला गया था। हाँ तो अब बचे हैं बस 2 बंदे। तो गाइस बस हम लोग तलाश जारी, हम 4 वो 2, चिकन तो होना ही था। चलिए देखते हैं आगे हुआ या नहीं तो बस हम लोग आगे चल दिए। और गाइस विनर चिकन डिनर लास्ट क्रिसमस वाली, और बूम गाइस HD बोलते ओके फाइन गाइस। तो ऐसे सपोर्ट करते रहिए गाइस, ऐसे गेम प्ले में आपको दिखाता रहूँगा। और आप भी इसी टीम वर्क से अपने स्क्वाड को भी एक बेहतर स्क्वाड बना सकते हैं गाइस। और हाँ हमारे न्यू क्लैन, क्योंकि मैं न्यू आईडी से खेल रहा हूँ और खेलता रहूँगा भाई, यही अब रियल आईडी है मेरी, है ना। तो आप न्यू क्लैन रिक्रूटमेंट हम लोग की स्टार्ट हो गई है, हिट्स क्लैन की। तो गाइस जिसको भी हमारे क्लैन में आना है वो क्लैन के लिए रिक्रूटमेंट हमको भेज दे, और वो बंदा क्राउन पे होना चाहिए, उसकी लेवल 40+ होनी चाहिए, और वो हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दें। जस्ट वो लीव करके रखे क्लैन, और लीव करने के बाद मैं कल तक उसको अपने क्लैन में ले लूँगा, ठीक है गाइज। तो ऐसे सपोर्ट करते रहिए गाइज। मेरा चिकन है हैप्पी गाइज, लव यू ऑल। और लाइक सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, और बेल आइकन को प्रेस नहीं किया है तो वो भी कर दीजिए, क्योंकि न्यू अमेजिंग वीडियोस आपके लिए मैं लाता रहूँगा। और इसी के साथ हम लोग के 24 किल्स हो गए। मेरी RP भी कुछ नहीं है इस समय, क्योंकि जस्ट न्यू आईडी है जैसा कि आपको बताया मैंने। और इसी के साथ मेरा इस वाले आईडी में ट्रिपल चिकन हो गया, यानी कि गोल्ड टायर पे रहने पर जो एक साथ 3 चिकन होते हैं ना कंटिन्यूस, वो अचीवमेंट मुझे मिलेगा। क्योंकि इससे पहले भी 2 मैच जो थे वो मैंने
चिकन निकाले थे। तो गाइस इसी गेम प्ले का शूट किया था मैंने तो 3 चिकन डिनर लगातार हुए थे। तो गाइस बस देखिए जैसे कि यहाँ पे लिखा हुआ है यू कंप्लीट द अचीवमेंट ट्रिपल चिकन रिवार्ड। सो गाइस मिलते हैं आपको बाद में, बाय बाय, लव यू ऑल, थैंक यू सो मच। और हाँ गाइस 100 व्यूज़ करा देना इस वीडियो पे, धन्यवाद।